तुम ना होते तो काली दाल के मजे ना होते, जूस की दुकान पे संतरे सजे ना होते, माँ के हाथ की रोटी उसका प्यार ना होता, रोज सुबह का व्यापार ना होता, लंच टाइम की शान तुमसे ही, महफिल में पान तुमसे ही। तुम ना होते तो शुभ आरंभ ना होता, पहली नजर में पहला प्यार कैसे होता, मीठा ना होता तो बचपन कुछ खास ना होता, दूध में केसर ना होता तो चिंटू पास ना होता, तुम ना होते तो त्योहार सूखे रह जाते, बाकी तो छोड़ो शायद भगवान भी भूखे रह जाते। किसान, तुम ना होते तो कसम से हम ना होते, तुम्हारा ही दिया है हर निवाला, हर मुस्कान, कितना भी कहें कम है। थैंक यू किसान। आप खाओ पियो ऐश करो, हम यहाँ खेतों में है ना।